देखें अब इस्तीफे जब तक स्पीकर के पास नहीं आते इस्तीफ़ों की देने की कोई हैसियत नहीं होती और फिर स्पीकर साहब का इखियार है कि फ़र्दन फरदन हर एम पी ए को बुलाकर ये तस्दीक करें कि वो किसी दबाव में तो इस्तीफ़ा नहीं दे रहा वो ख़ुद अपनी मर्जी से इस्तीफ़े दे रहा है और उसके सिग्नेचर वेरीफाइड हैं या नहीं है हाथ से लिखी हुई दरखास्त है या नहीं है और एक और अहम तरीन बात यह कि इस्तीफ़े हमने भी दिए थे और मुझे याद है कि कोई तीन महीने तक एम के एम ने असम्बली में नहीं थी जब कराची में हमारे तहफात थे गिरफ्तारियों पर लापता अफराद पर और उन तीन महीनों की तनख्वाह हमने के के एफ़ को दे दी थी तो यहाँ तो कौमी असम्बली से भी लोग इस्तीफा दे के बैठे हुए हैं और आज तक उन्होंने अपने मिनिस्टर इनक्लेव खाली नहीं किए सरकारी गाड़ियाँ नहीं छोड़ी तो अगर आपने इस्तीफे देने तो बरए मेहरबानी आपकी जो तनख्वाह है वो किसी चैरिटी इदारे को दे दें आप अपने खान साहब के ट्रस्ट को ही दे दें ठीक अच्छा इस्तीफे आए हैं वो हाथ से लिखे हुए नहीं है वो उसमें और फिर इस तरह से जमा हुआ है। अगर हाथ से लिखे हुए इस्तीफे नहीं हैं तो फिर वो इस्तीफे नहीं है वो सिर्फ एक खबर है फ्रॉड है